बॉलीवुड को हिट करने के काफी सारे पॉइंट्स बन सकते हैं, बट एक पॉइंट बहुत बड़ा है एंड वो है नेपोटिज्म का पॉइंट। देखो, बॉलीवुड के अंदर नेपोटिज्म दबा कर चलता है। काफी सारे ऐसे एक्टर हैं जिनको एक्टिंग का ही नहीं आता, बट भाई उन्हें काफी सारी मूवीज मिलती है। लाइक भाई टाइगर श्रॉफ, अर्जुन कपूर, जानवी कपूर, अनन्या पांडे, इन सब ने एक से एक बड़ी डिजास्टर दिया भाई। और टाइगर श्रॉफ का तो पूछो भी मत, बट फिर भी ये लोग अपनी नई मूवीज का अनाउंसमेंट करते बैठ रहे हैं भाई साहब। और वहीं पर बॉलीवुड के अंदर कुछ ऐसे एक्टर भी है जो है तो नेपोटिज्म किड, बट लोग इस बात को बहुत ज्यादा इग्नोर करते हैं कि उनके अंदर टैलेंट बहुत ज्यादा है, जिसके कारण हम इस बात को भूल जाते हैं एंड वो हमारे फेवरेट नेपोटिज्म प्रोडक्ट बन जाते हैं। जैसे कि भाई यहाँ पर एक नाम है रणवीर कपूर का। लाइक भाई रणबीर कपूर का बैकग्राउंड देख लो भाई, कपूर का कितना बड़ा नाम रहा है बॉलीवुड के अंदर। इनके बाप दादा कितने बड़े स्टार हुए हैं, लाइक ऋषि कपूर, राज कपूर। कपूर फैमिली में से कोई ना कोई ऐसा तो है ही भाई साहब जो कोई एक्टर, डायरेक्टर, प्रोड्यूसर कुछ ना कुछ तो देखो रहा ही है। इसलिए भाई रणवीर का बॉलीवुड के अंदर आना कोई बड़ी बात तो नहीं थी, लेकिन भाई रणवीर ने यहाँ पर एक बेस बनाया। उन्होंने ऐसा एडी कई मूवीज के अंदर काम किया, जैसे अब लौट चले, प्रेम ग्रंथ, और संजय लीला बंसाली के साथ उन्होंने ब्लैक मूवी के अंदर एज असिस्टेंट डायरेक्टर काम किया और अपने कंफर्ट जोन से बाहर आए। एक मूवी के अंदर जहां पर वो एडी बने हुए थे तो उसे 250 रुपए तक मिले थे। संजय लीला बंसाली उन्हें कई बार डांट दिया करते थे एंड मार तक दिया करते थे भाई, ताकि रणबीर अच्छे से कुछ सीख सके। और कोई नेपोटिज्म प्रोडक्ट होता तो सीधा भाई यहाँ पर कोई मूवी करता, यहाँ पर गालियां देकर छोड़ भी जाता, बट यहाँ पर रणबीर ने कुछ नहीं छोड़ा एंड कुछ अच्छा सीखा भाई साहब। एंड फिर भाई मूवीज के डेब्यू किया। रणवीर यहाँ पर बहुत ही तगड़े एक्टर है, लाइक उन्होंने एक से एक मूवीज दी है। लाइक इनकी जो फ्लॉप्स मूवीज भी है ना, वो भी मास्टरपीस है। इनके पास अपकमिंग कुछ ऐसी मूवीज भी है जो कि बिल्कुल भी फ्लॉप नहीं होने वाली एंड वो इतनी तगड़ी है कि 1000-2000 करोड़ आराम से कमा लेगी। लाइक रणवीर एक ऐसी एक्टर है जो कि SRK की बात को झूठी करने वाले हैं कि वो लास्ट सुपरस्टार है। I'm the last of the stars. You're the last of the stars. रणवीर कपूर बॉलीवुड के नेक्स्ट सुपरस्टार बन सकते हैं, लोगों का पूरा कहना है। तो आज इस वीडियो को एंड तक देखना, काफी कुछ डिस्कस करेंगे रणवीर के अपकमिंग प्रोजेक्ट्स, इनकी जर्नी, बेसिकली रणवीर की एक्टिंग करियर को हम डिकोड करेंगे आज की इस वीडियो के अंदर। अपना लाइफ फुल सांप सीढ़ी का बोर्ड है। Dawn. एक बस टिकट के लिए सड़कों पे भीख भी मांगी। जैसा कि मैंने तुमको पहले भी बताया था कि रणवीर का बैकग्राउंड बहुत ही स्ट्रॉन्ग रहा है, बट रणवीर ने 250 रुपए से ही शुरुआत की। फिर उन्होंने संजय लीला बंसाली की मूवी सावरिया सी 2007 के अंदर डेब्यू किया, जहां पर भाई इनके ऑपोजिट थी सोनम कपूर, जिनका भी डेब्यू ही था इस मूवी से। एंड मूवी को हिट कराने के लिए भाईजान को भी लिया गया एंड रानी मुखर्जी को भी, बट क्रिटिक्स को ये मूवी खास पसंद नहीं आई एंड एक्टर्स की एक्टिंग भी उन्होंने काफी ज्यादा अप्रिशिएट नहीं की, जिसके कारण ये मूवी फ्लॉप हो जाती है। बट कई फिल्म मेकर्स एंड कई लोग बोल रहे थे रणवीर के तौलिए वाले स्टेप को देखकर कि बंदा दिखता भी अच्छा है, बंदे की पर्सनैलिटी भी बढ़िया है, बॉडी शॉडी, इसलिए बंदा चॉकलेटी बॉय टाइप कैरेक्टर कर सकता है आगे और कुछ नहीं। एंड कुछ साल ही करेगा फिर भाई डूब जाएगा। बट फिर रणवीर की अगली मूवी रिलीज होती है बचना है हसीनो, जहां पर उनका एक चॉकलेटी बॉय ही कैरेक्टर था एंड मूवी हिट होती है। एंड यहाँ पर रणवीर की एक्टिंग लोगों को काफी पसंद आई। जो लोग इन्हें नेपोटिज्म प्रोडक्ट बोल रहे थे, जो इन्हें फेलियर बोल रहे थे, वो इनके फैन बन जाते हैं भाई। एंड उसके बाद रणवीर की अगली मूवी रिलीज होती है बाय द नेम इज वेक अप सिड, जिसको डायरेक्ट किया था अयान मुखर्जी ने। इस मूवी की स्टोरी काफी बढ़िया थी, जहां पर एक अमीर लड़के की कहानी थी जिसको अपनी लाइफ में डायरेक्शन नहीं मिल रही थी, उसे करना क्या है।
बट फिर जब उसको डायरेक्शन मिलती है, डायरेक्शन के साथ और भी बहुत कुछ मिलता है। अयान मुखर्जी की बॉन्डिंग काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग हो गई थी रणवीर के साथ, एंड अयान मुखर्जी ने काफी ज्यादा तारीफ की रणवीर की। ये जोड़ी फ्यूचर में भाई काफी बड़े बड़े हिट देने वाली थी। यहाँ पर रणवीर का एक्टिंग स्टाइल यहाँ पर भी बहुत चेंज हो गया था भाई, लोगों को बहुत ही तगड़ी उनकी एक्टिंग लगी, एंड स्क्रिप्ट सिलेक्शन भी उनका बहुत ही स्ट्रॉन्ग था। उसके बाद इनकी अजय प्रेम की गजब कहानी रिलीज होती है, प्रेम की नैया है राम के भरोसे, जो कि एक सुपर हिट साबित होती है, जो कि 100 करोड़ का कलेक्शन कर जाती है। यहाँ पर एक चटपटी लव स्टोरी थी भाई यहाँ पर, और मूवी के गाने भी काफी वायरल हुए हैं भाई। यहाँ पर रणवीर ने एक और तगड़ा एक्सपेरिमेंट कर दिया था जो कि लोगों को पसंद आया था, एंड अभी लोग स्टार की नजर से देखने लग गए थे रणवीर को। बट इनकी अगली मूवी रॉकेट सिंह फ्लॉप हो जाती है बॉक्स ऑफिस पर, क्योंकि रणवीर ने यहाँ पर बहुत ही अलग ही एक्सपेरिमेंट कर दिया था। यहाँ पर उन्होंने भाई साहब देखा नहीं था कि लोग अभी इतने आगे नहीं बढ़े हैं, एंड वो मूवी फ्लॉप हो गई। बट रणवीर यहाँ पर रुके नहीं भाई कुछ डिफरेंट करने के लिए, और उन्होंने राजनीति मूवी दी जो कि भाई बॉक्स ऑफिस पर सुपर हिट हो गई। रणवीर ने अभी तक भाई किसी भी मूवी के अंदर सेम नहीं किया था, एंड वो सेम करके ऑडियंस का टाइम वेस्ट करना भी नहीं चाहते। तो सिनेमा को वो सिर्फ पैसे कमाने के लिए नहीं देखते हैं, उनका भाई यहाँ पर ये कहना है कि वो लोगों को कुछ अलग दिखाना चाहते हैं, कुछ हटके दिखाना चाहते हैं, खुद भी अलग अलग प्रोजेक्ट्स करके वो एंजॉय करते हैं। जिसके बाद इनकी अगली मूवी रिलीज होती है अनजाना अनजानी, जो कि एक हिट साबित होती है। एंड भाई इस लव स्टोरी को देखकर मैं रोया भी और हंसा भी, और इनके गाने सुनकर तो मुझे मजा आया भी। एंड फिर इसके बाद तो रणवीर ने सुपर हिट ब्लॉकबस्टर की बारिश ही कर दी। इनकी रॉक स्टार, बर्फी, ये जवानी है दीवानी बैक टू बैक बॉक्स ऑफिस पर सुपर हिट होती है, एंड मूवी भी काफी ज्यादा तगड़ी थी भाई। जहाँ पर हर एक मूवी ने हमें कुछ ना कुछ सिखाया ही था। जहाँ पर भाई रॉकस्टार मूवी के अंदर एक सुपरस्टार का दर्द हमें देखने को मिला, जहाँ पर भाई ये बात नहीं है कि अगर कोई बंदा फेमस है, वो अच्छे पैसे कमा रहा है तो वो खुशी होगा। जहाँ पर बर्फी मूवी में कुछ ना कहकर भी बहुत कुछ रणवीर ने कह दिया था। और भाई ये जवानी है दीवानी ने हमें समझाया था कि लाइफ के अंदर दाल चावल नहीं होना चाहिए भाई, टंगड़ी कबाब भी होना चाहिए। एंड भाई लाइफ का मतलब ही होता है कुछ ना कुछ हटके करना एंड एक्साइटमेंट करना, बट अपनों के साथ भी। उसमें हमें अपनों को नहीं भूलना होता। रणवीर यहाँ पर कुछ ना कुछ अलग दिखा रहे थे, अपनी स्क्रिप्ट सिलेक्शन, अपनी एक्टिंग स्किल इंप्रूव कर रहे थे, जिसके कारण भाई लोग उनके डाई हार्ड फैन बनते ही जा रहे थे। उनकी एक प्रॉपरली ऑडियंस बन चुकी थी। दौड़ना चाहता हूँ, गिरना भी चाहता हूँ, बस रुकना नहीं चाहता। ऐसी बारिश करने के बाद ब्लॉकबस्टर्स की लोग इन्हें एज अ सुपर डुपर स्टार बोलने लग गए थे, लेकिन फिर पता नहीं रणवीर के करियर को किसकी नजर लग गई, एंड इन्होंने बेशरम, रोए, बॉम्बे वेलवेट एंड तमाशा जैसी बहुत सी मूवीज फ्लॉप्स दे दी भाई। जहां पर भाई इन मूवीज को अगर हम आज भी देखते हैं तो हमें बहुत ज्यादा मजा आता है, एंड ये मूवी हमें कुछ ना कुछ सिखाती भी है, एंड ये मूवी एक्चुअली में मास्टरपीस है भी। बट उस टाइम पर ये मूवी काफी अलग थी, जैसे कि तमाशा टाइम से बहुत आगे थी, बहुत ज्यादा अलग थी, जिसके कारण ये मूवी फ्लॉप हो गई। रणवीर का हर बार कुछ अलग एंड डिफरेंट करना उन्हीं पर भारी पड़ गया था। लेकिन रणवीर भी कहां रुकने वाले थे, उन्होंने अपना एक्सपेरिमेंट्स का एंड कुछ हटके दिखाने का सिलसिला ऐसे ही भाई आगे रखा, एंड वो देते हैं 2016 के अंदर ए दिले मुश्किल, जिससे उनका बहुत ही तगड़ा कमबैक होता है। मूवी सुपर हिट होती है, एंड ये मूवी अच्छी भी थी भाई। गाना ए दिले मुश्किल आज हम सुनते ही हैं, बट फिर से भाई रणवीर की वही आदत कुछ हटके एंड कुछ डिफरेंट करने की, एंड अपने प्रोजेक्ट्स में अपना जी जान लगाने की। अब वो एक ऐसे प्रोजेक्ट्स पर काम करने वाले थे जो कि अब तक बहुत ज्यादा अलग था, एंड ये प्रोजेक्ट था एडवेंचर ड्रामा वाला, जो कि इंडिया में अभी तक नहीं बना था, एंड ऑडियंस भी भाई सेम मूवीज ही देख रही थी, लाइक साउथ वगैरह के रीमेक्स चेपे जा रहे थे हिंदी ऑडियंस को। बट रणवीर यहाँ पर भाई अनुराग बासु के साथ मिलकर बनाते हैं जग्गा जासूस, जिसको बनने में ही बहुत टाइम लग गया था, एंड बजट भी इसका काफी ज्यादा हाई चला गया था, जिसके कारण रणवीर ने खुद इस मूवी को प्रोड्यूस किया ताकि भाई मूवी बननी ही चाहिए, क्योंकि ये इनका ड्रीम प्रोजेक्ट था। बट ये मूवी मैंने बोला ना टाइम से ज्यादा आ गई थी, इसलिए मूवी फ्लॉप हो जाती है, जो रणवीर के लिए काफी डिप्रेसिंग था भाई। एक तो उनका बैंक अकाउंट यहाँ पर खाली हो गया था, ऊपर से भाई इतनी मेहनत वाला प्रोजेक्ट। Let's talk about Jaga, and it really broke my heart that it didn't find more takers than it did. How did you create that guy? Yeah, it broke my heart also and my bank.
बट भाई साहब उस टाइम पर अगर कोई बंदा होता तो बहुत गालियां देता एंड बोलता कि माँ की यहाँ कुछ अलग दिखाने की, मैं तो वही सेम सेम दिखाऊंगा, मैं क्यों ऐसा करूं। बट रणवीर ने हार नहीं मानी एंड वो 2018 के अंदर राजू हिरानी के साथ संजू मूवी में काम करते हैं। अंडरवर्ल्ड ने सुपारी निकाला, घड़ियां भी पहनी, हथकड़ियां भी, 308 गर्लफ्रेंड्स थी और एक AK-47 राइफल। क्या बीच में से स्टोरी सुना रहा है? अब संजू मूवी बहुत ही अलग था भाई, डिफिकल्ट प्रोजेक्ट था क्योंकि एक तो ये मूवी बायोपिक थी संजय दत्त की। संजय दत्त बहुत ही फेमस है, सबको उनके बारे में पता है कि उनके साथ क्या हुआ था, बट फिर भी उन्होंने रिस्क लेकर भाई इस मूवी के अंदर काम किया, मेकर्स ने बनाया इसको। रणवीर भाई बहुत अलग दिख रहे थे संजय दत्त से, काफी सारे लुक्स उन पर ट्राई किए गए, बहुत से लुक्स के बाद फिर भाई वो संजय दत्त जैसे दिख रहे थे। उन्होंने काफी ज्यादा आर्टिकल्स पढ़े, संजय दत्त के साथ वो रहे एंड मूवी भाई सुपर डुपर हिट हो जाती है एंड आइकॉनिक भी मानी जाती है आज भी वो बॉलीवुड की। यहाँ पर भाई कुछ ऐसे सीन्स तो हम देख सकते हैं संजय में जहाँ पर हम पहचान भी नहीं सकते कि भाई ये रणबीर कपूर है, बिल्कुल बाबा दिख रहे हैं भाई वो यहाँ पर। उसके बाद फिर रणवीर 4 साल के ब्रेक पर चले जाते हैं, बिल्कुल SRK की तरह। बट फर्क इतना था, SRK की यहाँ पर 0 फ्लॉप हो गई थी, इसलिए उन्होंने 4 साल का ब्रेक ले लिया था। बट रणवीर की यहाँ पर मूवी सुपर हिट हुई, ब्लॉकबस्टर हुई थी संजू, उन्होंने ब्रेक ले लिया था। बट फिर रणवीर ने 4 साल के बाद अपना कमबैक करने की सोची शमशेरा मूवी से, जहां पर भाई YRF प्रोडक्शन के अंदर ये मूवी बन रही थी एंड हम सभी को पता है कि YRF खुद ही अपनी मूवीज को प्रोड्यूस करता है, काफी सारे भाई वो अवार्ड्स लगाता है, जहां पर सेट डिजाइन वगैरह, गाने वगैरह सब कुछ वही करता है। एंड उनकी अगर एक मूवी फ्लॉप हो जाती है तो कैसे उनके एक्टर के साथ रिलेशन खराब हो जाते हैं। बट भाई ये मूवी फ्लॉप हो जाती है भाई, क्योंकि भाई उस टाइम बॉयकॉट गैंग पीक पर थी, जबरदस्ती अच्छी मूवीज को भी फ्लॉप्स करवाया जा रहा था, जिसके चपेटे में रणबीर भी आ गए थे। अच्छी मूवी होने के बाद भी ये मूवी फ्लॉप हो गई, जिसके कारण रणबीर का कमबैक नहीं हुआ। बट इसी साल रणबीर का एक और प्रोजेक्ट था अयान मुखर्जी के साथ ही, जहां पर अयान मुखर्जी ने अपनी लाइफ के 9 साल दिए थे इस मूवी में, जहां पर भाई इंडियन सिनेमा में कुछ अलग करने वाले थे, जहां पर अब टक्कर बॉयकॉट गैंग और ब्रह्मास्त्र की होने वाली थी। जी हाँ, ब्रह्मास्त्र मूवी के VFX विजुअल्स काफी तगड़े थे, कई सालों की मेहनत लगी थी, स्टोरी पर भाई अच्छे खासे साल लगे थे। यहाँ पर भाई बहुत तगड़ी कास्टिंग इसकी रखी गई, आलिया भट्ट, रणबीर कपूर, अमिताभ बच्चन, साउथ से नागार्जुन, यहाँ पर SRK का तक कैमियो कर दिया गया था भाई मूवी फ्लॉप ना हो। एंड और भी काफी सारे अवार्ड्स लगाए गए थे, इसके गाने वगैरह वायरल हुए थे, बट फिर भी बॉयकॉट गैंग कामयाब हो गई। यहाँ पर इस बार फेक बुकिंग्स के आरोप लगाए वगैरह वगैरह। एंड इस मूवी का बजट 410 करोड़ था, बट इसने सिर्फ 457 करोड़ का कलेक्शन किया, जो कि काफी डिप्रेसिंग था भाई एंड जो काफी गलत भी था भाई। इतनी अच्छी मूवी एंड वो एवरेज गई भाई, सबके लिए बुरी बात है। इंडियन सिनेमा में आगे कैसे कोई ऐसे एक्सपेरिमेंट करेगा। एंड फिर रणवीर का कॉन्फिडेंस और ज्यादा डबल कर दिया SRK ने, क्योंकि SRK की पठान भाई अगले साल रिलीज होती है 2023 की स्टार्टिंग में, जहां पर भाई बॉयकॉट गैंग अब फिर से तैयार थी पठान फ्लॉप कराने के लिए। बट शाहरुख खान ने बम पे लात मारी भाई बॉयकॉट गैंग की एंड 1000 करोड़ की मूवी दे डाली एंड खत्म कर दिया इस बॉयकॉट गैंग को, जिसके कारण इसी साल फिर रणवीर की एक मूवी आ जाती है रोंग कोंग बाय द नेम इज तू झूठी मैं मक्कार, जिसको लव रंजन ने डायरेक्ट किया था। अटपटी चटपटी स्टोरी के साथ श्रद्धा कपूर के साथ इनकी केमिस्ट्री काफी तगड़ी थी, अनुभव सिंह बस्सी थे इसके अंदर एंड भाई काफी अच्छे ट्विस्ट थे, जिसके कारण ये मूवी सुपर हिट हो जाती है। एंड अब रणवीर का कमबैक हो चुका था, बट रणवीर का स्ट्रॉन्ग वाला कमबैक होना बाकी था, जो वो डिजर्व करते थे वो अभी इन्हें मिलना बाकी था, जो कि इन्हें अपकमिंग मूवी में मिलता है। बट फिर दिन आता है 1 दिसंबर 2023 का। इस साल रणवीर की एक ऐसी मूवी रिलीज होती है जो कि इस साल को यादगार बनाने वाली थी। मूवी का नाम था एनिमल एंड ये मूवी बहुत सालों से ही चर्चा में थी, क्योंकि इसको डायरेक्ट कर रहे थे संदीप रेड्डी वांगा, जो कि इंडिया के मोस्ट कंट्रोवर्शियल डायरेक्टर है। उन्होंने स्टेटमेंट पास कर दी थी कि क्या वॉयलेंस बोल रहे हो, असली वॉयलेंस तो वो दुनिया को दिखाएंगे इस मूवी के जरिए, जो कि वो दिखाते भी हैं भाई साहब। यहाँ पर लोगों की फट गई थी भाई कि भाई नया डायरेक्टर कैसे स्टेटमेंट दे रहा है, ऊपर से रणवीर जैसा चॉकलेटी बॉय भाई कैसे वो ऐसा कैरेक्टर प्ले करेगा। बट भाई मूवी रिलीज होते ही बॉक्स ऑफिस फाड़ देती है, 116 करोड़ की ओपनिंग लेती है एंड वर्ल्ड वाइड 900 करोड़ से ज्यादा कलेक्शन करती है भाई साहब, जिसके कारण रणवीर को वो मिल जाता है जो वो डिजर्व करते थे। मूवी के अंदर जो भी एक्टर थे
वो सब बढ़िया थे एंड वो भी लोगों का भी कमबैक कराती है मूवी। लाइक ये मूवी रणवीर के करियर की सबसे ज्यादा ओपनिंग लेने वाली मूवी बनती है एंड वर्ल्ड वाइड कलेक्शन करने वाली भी। एंड भाई रणवीर को अभी लोग बहुत ज्यादा अप्रिशिएट करने लग गए थे, इनकी पुरानी मूवीज देखने लग गए थे एंड रणवीर भी यहाँ पर रुके नहीं भाई। लाइक इन्होंने अब भी कुछ हटके दिखाया, कुछ यूनिक दिखाया। एनिमल मूवी से भाई इनकी छवि पर थोड़ा सा फर्क पड़ा कि भाई कैसा कैरेक्टर प्ले कर रहा है बंदा, बट भाई इन्होंने किया। एंड इनके अपकमिंग प्रोजेक्ट्स भी काफी तगड़े हैं, लाइक संजय लीला बंसाली के साथ लव एंड वॉर, जहाँ पर विक्की कौशल एंड आलिया भट्ट हो गए। एंड भाई नीतीश तिवारी के साथ रामायणा तो है ही, जहाँ पर यश रावण है भाई, सनी देओल हनुमान है एंड साई पल्लवी सीता माता है एंड भाई रणवीर जो है राम है। यहाँ पर 850 करोड़ का बजट है और नीतीश तिवारी जिन्होंने दंगल बनाई है भाई, काफी बड़े डायरेक्टर हैं। एनिमल पार्क तो है ही। देखो भाई रणवीर ने हार नहीं मानी, उन्होंने कुछ अलग दिखाया जिसके कारण वो वहां पर खड़े हैं एंड भाई वो डिजर्व करते हैं भाई, क्योंकि हमेशा उन्होंने सिनेमा को एंजॉय किया एंड भाई लोगों को कुछ अलग दिखाया है, जिसके कारण भाई लोग इन्हें एसआरके से कंपेयर कर रहे हैं एंड बोल रहे हैं कि ये बंदा एसआरके की बात को झूठी प्रूफ करेगा और तो और नेक्स्ट सुपरस्टार बन के दिखाएगा। देखो मेरे तो फेवरेट है भाई आरके एंड एसआरके एंड तुम बताना भाई तुम्हारे इस बारे में क्या कहना है। क्या ये भाई नेक्स्ट सुपरस्टार बन पाएंगे ना, क्या ये एसआरके की बात झूठी कर पाएंगे ना? कमेंट में जरूर बता देना।